कोई 30-32 करोड़ रुपया दिता, कोई एहसान नहीं किया। मेरी घरवाली के आखिरी सहां दे विच जान पाई सी बाबा दीप सिंह ने, ज्यूंदी करती सी। सवेरे 4 बजे मैनू लाइटां दिखदियां सी, ते मैं आया सी इत्थे इस गुरु की नगरी के चप्पे चप्पे च परमात्मा वसदा है। आ लंबे बादल ने राज नहीं सेवा, भैड़े भैड़े यार मेरी फतो दे। पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रधान बनने तो बाद नवजोत सिद्धू पहली बार अपने इलाके के लोगों नूं मिलन पहुंचे। इलाका वासियों नूं संबोधन करते भावुक होंदे हुए सिद्धू ने कहा कि जदों उन्हां दी धर्मपत्नी नवजोत कौर सिद्धू बीमार होए सी तां उदों बाबा दीप सिंह जी की मेहर नाल ठीक हुए सी, इसलिए गुरद्वारा शहीदां साहिब लई जिन्नी भी ग्रांट की लोड़ होवेगी वह देण नूं तैयार है। इस दे नाल ही उन्हां कहा कि नवजोत सिद्धू के परिवार वालों 6 इलैक्शन अमृतसर विचों जिते ने। उन्हें कहा कि जेकर पटियाला उन्हां दी जन्म भूमि है तो अमृतसर उन्हां दी कर्म भूमि है, इसलिए वो अमृतसर वासियां नूं कदे भी छड के नहीं जाणगे। हर बंदा हर बछिंदा श्री अमृतसर साहब का जड़ा इस पैलेस दे विच है, वो मेरी पग का लाड़ा है, मेरा मान है, मेरी सम्मान। बोले सोनियां सोनियां कर ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹੀ ਸਜੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ 2 ਕਮੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਹਾਫ ਸਲੀਵ ਕਮੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਆਇਆ ਸੀ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਸੰਦੂਕੜੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਐਡੀ ਕੁ ਨਿੱਕੀ ਜੀ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਭਾਟੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਹੋਣਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਹੀ ਤੁਰ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਘਬਰਾਇਆ ਸੀ ਬਹੁਤ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਬਲੈਕ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਐਡੀ ਸਾਰੀ ਕਿੱਦਾਂ ਲੜਾਂਗੇ, 6 ਵਾਰ ਦਾ ਜਿੱਤਿਆ MP ਹੈ, ਅਤੇ ਬੜੀ ਦਿਲ 'ਚ ਧੁੜਕੂ ਧੁੜਕੂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਯਾਰ ਕਰੀਏ ਕੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਸੰਦੂਕੜੀ ਜੀ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲਿਆ ਸਹਿਮਿਆ ਜਿਹਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਆ 15-20 ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਲੀਡਰ ਆਇਆ ਹੋਣਾ, ਕੋਈ ਤਕੜਾ ਲੀਡਰ ਆਇਆ ਹੋਣਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੌਲੀ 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 ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖੀਏ ਕੌਣ ਆਇਆ। ਉਦੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸਿੱਧੂ ਆ ਗਿਆ, ਦੇ ਪੱਪੀ ਦੇ ਜੱਫੀ, ਦੇ ਪੱਪੀ ਦੇ ਜੱਫੀ, ਚੱਕ ਲਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿੱਧੂ। ਅਤੇ ਉਹ ਦਿਨ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ 6 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਤਾ ਤੇ 6 ਇਲੈਕਸ਼ਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੰਗਣਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਲਓ, ਸੁੱਖ ਦੁੱਖ ਦਾ ਸਾਂਝੀ ਬਣਾ ਲਓ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਡੰਕੇ ਦੀ ਚੋਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਪਟਿਆਲਾ ਮੇਰੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਸੀ, ਔਰ ਜਦ ਤੱਕ ਮੇਰੀਆਂ ਰਗਾਂ 'ਚ ਲਹੂ ਹੈ, ਜਦ ਤੱਕ ਮੇਰੀਆਂ ਧਮਣੀਆਂ 'ਚ ਲਹੂ ਦੌੜਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ 'ਚ ਸਵਾਸ ਹੈ, ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਮੇਰੀ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਰਹੇ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਮਰਦਾ ਮਰਜੂ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਦੇ ਟੁੱਟਣ ਨਹੀਂ ਦਊ। ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਹ ਲੰਬੇ ਬਾਦਲ ਨੇ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਸੇਵਾ, ਭੈੜੇ ਭੈੜੇ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਫਤੋ ਦੇ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਾ ਕੁਰਕਸ਼ੇਤਰੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਲੈ, ਤੇ ਜੇਤਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, IND ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਮਿਲੇਗੀ ਬੇਟਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮਿੱਤਰਾ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ, ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕੂਕਰ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਇਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਸਰਵਸ ਛੱਡਣਾ ਪਵੇ, ਸਭ ਤਿਆਗਣਾ ਪਵੇ, ਤੇ ਸਭ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ, ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੋਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ 21 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ, ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ 21 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਣ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ, ਤੇ ਰੱਤਾ ਭਰ ਰਿਣ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਜੇ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਰਗ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ 30-32 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਦਿੱਤਾ, ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੀ ਘਰਵਾਲੀ ਦੇ ਆਖਰੀ ਸਾਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਪਾਈ ਸੀ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਆਖਰੀ ਸਾਹ ਜਿਉਂਦੀ ਕਰਤੀ ਸੀ। ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਮੈਨੂੰ ਲਾਈਟਾਂ ਦਿਖਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਇਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦੇ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ 'ਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਸਦਾ ਹੈ।
दे ऑफिस च आ जाए, मैं उन्होंने कदे पार्टी नहीं पूछी। श्री अमृतसर साहब का कोई बंदा कहे कि नवजोत सिंह सिद्धू ने मेरे ते मुकदमा पाया तो राजनीति उस दिन छड़ दूंगा मैं। हाँ, भला बड़िया का किया, बहुत बंद भला किया। लोकियां दे इलेक्शन 8 करोड़ च, कोई कहता इलेक्शन 10 करोड़ च, कोई कहता जी इलेक्शन 15 करोड़ लड़ते, कोई कहता जी 15 तो थले तो एम पी का इलेक्शन ही नहीं लड़िया जाता। मैं थोनों कहना मैं 5 इलेक्शन लड़िया इस गुरु की नगरी च, 47 लाख रुपये के 5 इलेक्शन गुरु की नगरी के लोगों ने। यह गुरु की नगरी का प्यार है नवजोत सिंह सिद्धू के लिए। पहला स्वागत 2017 के आया से पूरा अमृतसर इकट्ठा हो गया सी, तो ऐलकी बिना बुलाए बिना किसी कहे मैं अमृतसर के दरवाजे के उत्ते आया, तो 15-20 हज़ार बंदा कितों आ गया, की है की प्यार है मुहब्बत है। नवजोत सिंह सिद्धू तुहानू रब मानदा, तो मैनू तुहाडे नाल किसी नाल कोई परिचय की लोड़ नहीं। प्रेम परिचय को पहचान बना देता है, वीराने को गुलिस्तान बना देता है। मैं आप बीती कहता हूँ गैरों की नहीं, प्रेम इंसान को भगवान बना देता है, भगवान बना देता है। मेरे लिए रब हो तुसीं। ते अज मैं तुहानू कहना कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी अमृतसर ईस्ट, उतों डॉक्टर तलवीर हुंदा सी अकाली दल वालों, वह जदों जितया उदू पहला 60 साल का रिकॉर्ड कढ़ा लो, देख लो किन्ने पैसे लगे, वेरके च किन्ने पैसे लगे, की पुल बनया की नहीं बनया। उस तो बाद 5 साल मेरी घरवाली दे, ते 5 साल ये जे उदू 10 गुणा ज़्यादा पैसे 10 सालों के ना लगे हो तो मैं नीवे थावे पाए नीवे थावे। आ पहले 2 सालों के इंद्रवीर कहना 2-20 करोड़ मैनू दिते, 30 करोड़ मैनू दिते, आ किया। मैं पहले 27 महीनों जो वजीर बनया 75% काम खत्म करते सी, ते ओ चौका सी चौका, ते आ अज 42 करोड़ दे काम शुरू हो रहे हैं। यह वजह शिक्का अगले 5 महीने चंदन का एक टुकड़ा होवे ना तो बबूल के जंगल नालों कितने बेहतर होंदा। पंजाब की लड़ाई भी लड़ी ईमानदारी नाल, कोई समझौता नहीं किया, पंजाब के हितों के नाल कोई समझौता नहीं किया। तो अज मैं थोनू कह रहा कि मेरी हर लड़ाई जारी है। ये 360 परिवार ने, 360 मेयर साहब मैं ठीक कह रहा, 360 परिवार ने 1,70,000 रुपया पर परिवार खर्च सकता है, 12,000 जिदन नहीं पट्टूगा तो 25,000 अगला तैयार खड़ा। तुहानू मैं वचन दिना कि तुहाडे वर्गा कोई गरीब अहिजा नहीं होगा जड़ा आने वाले समय के प्रभावित नहीं होगा, लाभान्वित नहीं होगा। मैं क्यों कहना, क्योंकि किसी भी जमहूरीयत की किसी भी सरकार की जे कोई उपलब्धि है तो वह एको मापदंड तो पता लगती है कि उन्हें गरीब कतार दे विच आखिरी बंदा जड़ा खड़ा है उदा की कीता। मैं इसे करके कहना कि बिजली 12 रुपये क्यों मिले पंजाब नू, क्यों मिले 12 रुपये पंजाब नू, क्यों जड़ा शहरी बंदा है वह 12 रुपये की बिजली खरीदे। बादलों ने 17 रुपये की बिजली खरीदी जी 2 रुपये मिलती है, ब्लैक बिजली खरीदी। मैं चैलेंज करना जिथे मर्जी बह जाए मेरे नाल, जिथे मर्जी बह जाए मेरे नाल, 7 रुपये तो 17 रुपये की बिजली खरीदी। तो जो 15,000 मेगावाट की बिजली की डिमांड होंगी सी एवरेज कट के पंजाब के उत्ते 65,000 करोड़ रुपया पाता, 8,000 करोड़ रुपया देता बगैर बिजली खरीदे। मैं कहना लानत है जो सियासत धंधा बन जाए, जदों आम लोगों का खून निचोड़न लग जाए, जदों साडे वर्गे तो बिल ना देना पवे, बिल चुकदे थरक देने ला देंगे, और जदों गर्मी पैंदी है 8-8 AC चलते हैं लोगों के उदों बिल आता 70,000, तो जदों सर्दी पैंदी है 1 AC नहीं चलता उदों बिल आता 1,70,000। फड़ लो पूछ किदां मैनू कोई। मैं थोनू गरंटी दिना वीरो नवजोत सिंह सिद्धू इन्हां ही असूलों के खातर घरे बह गया सी, लेकिन कोई समझौता नहीं किया। तो अज हाई कमांड ने यह कहा जमीन की आवाज़ सुन के
पंजाब दे लोकां दी आवाज़ सुन के वर्कर दी आवाज़ सुन के ऐलान किया है कि जां नवजोत सिंह सिद्धू ओह जिहा पंजाब सिरजणा जिहा जिहा पंजाब दे लोक चाहुंदे ओह जिहा पंजाब सिरजणा। ते मैं तुहानूं वचन दिंदा इस विधानसभा दे विच ओह कहिंदे या टांडिआं वाला नहीं या फिर टांडिआं वाली नहीं या भांडिआं वाली नहीं। इस विधानसभा सैशन दे विच इह बिजली दे समझौते खत्म होणगे। बिजली के समझौते खत्म हो गए और जिहड़े लोग शहर के 12 रुपये बिजली लेंदे आ उन्होंने 3 से 5 रुपये बिजली मुहैया करा के देंगे। लिख लो मेरी गल, मेरी गल लिख जदों मार्केट च बिजली 2 रुपये की है, सोलर बिजली 2 रुपये की है, 17 रुपये क्यों खरीदे लंबू 6 फुट 4 इंच का है? जो चिट्टिया गड्डिया ट्रक बेचे तेरी धाम से गोडा रख के मूदा करके पता क्यों ना फेरे दसे कोई। ये रिपोर्ट भी लागू होगी और नवजोत सिंह सिद्धू के जीवदे जी इंद्रबीर दे जीवदे जी ऐतकी मता पऊगा और सारे पंजाब के सामने रिपोर्ट खोलनी पौगी, खोलनी पौगी। खेती कानून रद्द होंगे, इस सोधा नाल काम नहीं चलना, खेती कानून रद्द होंगे। मैं थोनू कह रहा या तो तुसी कर दियो या MLA करनगे, क्योंकि या टांडे वाली नहीं तो या भांडे वाली कहानी सुनी है। एक जलाहा सी उन्हें 2 कुड़ियां सी, उन्हें 2 कुड़ियां ब्याह दियां ते घर वाली कहती हाल तो पूछ लो। वो गया एक दे वो टांडे वाली सी, वो टोकरियां बनाते सी, वो कहती बापू रोटी राटी खा ते दुआ कर भी मीह बड़ी तेज भरे ते जो तेज मीह होए ते टांडे वड्डे होण ते ही टोकरियां होर बनावना वेचिए। कहना लै पुत मैं ते अरदास करदा भी टांडे वड्डे वड्डे होण मीह पवे ते तेनू बरकत पवे। कहती चंगा बापू ला। अगले चले गया दूजी कुड़ी दे खाना खूना खा के वह गिले भांडे ले बैठी। उन्हें कहना पुत किवें है तेरी जिंदगी? कहती बापू दुआ कर भी मीह ना पवे, जे कि मीह पै गया गिले भांडे ने ऐ तो गल जाएंगे, अच्छे बर्बाद हो जाएंगे। कहना अच्छा पुत चुप करके बह गया, नहीं करके पिछे अरदास करके आया करके। वह कहती बापू तू बोलता नहीं? कहना कुछ नहीं। कहती रोटी खा? ना ना मैं नहीं खा। वापस चलिया गया घर वाली, कहती क्यों गुम सुम बैठा है की गल होगी दस तो सही? कहना कुछ नहीं। वह कहना दस तो सही? वो घर वाली कहती कहना भागवान ने गल तो यह भी या हूँ टांडे वाली नहीं तो या भांडे वाली या ये नहीं तो या असी नहीं ना तो गुरु की बेअदबी अरे इंसाफ तो कोई समझौता होना ना चिट्टे वेचण वाले नाल समझौता होना। ओपन हो मता पऊ हाई कोर्ट च रिपोर्ट ओपन हो या सुप्रीम कोर्ट च रिपोर्ट ओपन हो। एक खेती कानून एक समझौता ने इलीगल ने अनकॉन्सटीट्यूशनल ने गैर कानूनी ने पंजाब दे खेत कानून दे उत्ते डाका ने साडे कानून बनाने दे अधिकारां दे उत्ते डाका ने ये भी रद्द होंगे, ये भी रद्द होंगे 200% रद्द होंगे। सोध नाल नहीं असी विधानसभा दे विच आपदा कानून बना के कहांगे भी ट्रेड एंड कमर्स की आड़ दे विच तुसी पंजाब दे फैडरल स्ट्रक्चर दे उत्ते डाका नहीं मार सकदा, जाओ जलेबी वांगू कट्ठे करांगे रद्द करांगे। मैं तुहानू कह रहा कि मेरा श्री अमृतसर साहब के प्रति एको ही वफा है कि जो कुछ शुरू किया सी वो एक दिन खत्म करना है। मैं बादलों के खिलाफ भुख हड़ताल से बैठा उन्हां दी सरकार ते 5 पुलों के खातर भुख हड़ताल से बैठा नवजोत सिंह सिद्धू। बादल ने रात में ही लिख लुख के सारा कुछ मंजूर करके रैपर वाला लॉलीपॉप मैं देता ते 3 महीने अज कर देंगे, होया नहीं। उदू बाद मैं दर दर ते फिरिया 140 करोड़ रुपया नत्थी करके 140 करोड़ रुपया जमा कराया, 5 पुलों का उद्घाटन कराया। सीएम साहब तो एक बटन दब के
दो पुल हल्के दे बाकी पांच पुल भंडारी पुल आने वाला ते जाने वाला वो जमा कराया परमिशन जड़ियां 25-25 साल दी मिलदियां ओ परमिशन पांच घंटे च कराइयां। मैं आस करदा मैं उम्मीद करदा कि ये जद्दोजहद हुण मुकेगी और बनगे। दूजी गल मैं 270 नौकरियां रिकमेंड कीतियां जब ट्रेन हादसा होया। मैं आस करदा कि उहदे च वाधू लोगों को नौकरियां मिलनगियां। जिहड़े 84 वाले सी दंगा पीड़ित उन्हां दीआं दुकानां एक तिहाई ते रिकमेंड करके मैं फाइल भेजी भाई जी इन्हां नूं बहुत सस्ते रेट के उत्ते एक तिहाई जरूर पता कर लेना। मेरी फोटो भी पई हुई है परसों चौथे भी आई सी धन्यवाद करते जी। मैं आस करदा और उम्मीद करदा कि उन्हां दी सुनी जाएगी और वो एक तिहाई के उत्ते उन्हां नूं दुकानां मिलनी। वरना मेरा संघर्ष पहला भी सी हुण भी है अगे नूं भी रहूगा। इस करके मैं तुहानूं वधाई दिंदा तुसीं वधाई दे पात्र जे तुहाडे नालों वध। मैं अपने आप नूं वधाई दिंदा कि उस परमात्मा ने इंद्रवीर नवजोत सिंह सिद्धू डिप्टी कमिश्नर रिंटू जी और काउंसलरां नूं ये चंगे भाग दिते है कि असी कोई चंगा कर्म बीज सकीए असी तुहाडे किसे काम आ सकीए। ओ धर्म की है? धर्म भुखियां नूं रजाउणा है रोंदियां नूं हसाउणा है उजड़ियां नूं वसाउणा है ते समाज की हर राह दे रोड़े नूं हटाउणा है। यही धर्म है। इबादत नहीं है सिर्फ माला को घुमा देना। इबादत है किसी भूखे को रोटी खिला देना किसी रोते हुए को हंसा देना किसी उजड़े हुए को बसा देना और समाज की हर बाधा को हटा देना ये इबादत है। ये मेरी इबादत है। इस करके अमृतसर के बछिंदियो तुहाडी हर चीज तुहाडा बुरा भला नवजोत सिंह सिद्धू दे लई प्रसाद है प्रसाद। एक एक रूम दे अगर करोड़ करोड़ जवान लगे और नवजोत सिंह सिद्धू अमृतसर का धन्यवाद करने की कोशिश करे तो मेरिया 21 पीढ़ियां कदे धन्यवाद नहीं कर सकदियां। और मैं आसान फरामोश नहीं हूँ। मैं अपना साफा थोड़े चरणों के ला के धन्यवाद करदा कि तुसी मेरा मान रखिया और जब तक जिंदा रहूँ थोड़े लिए लड़दा रहूँ। बोले सो निहाल। बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया।